तो लगातार 3-4 दिनों से बीमार होने के बाद मुझे इस बात का एहसास होने लगा था कि हो सकता है कि मुझे कोविड हो गया हो। तो मैं दिल्ली की सड़कों पे निकल जाता हूँ दिल्ली गवर्नमेंट की डिस्पेंसरी जाने के लिए, जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट कोविड चेकअप होता है। रजिस्ट्रेशन काउंटर पर पहुंचने के बाद मुझे बताया जाता है कि अभी कोविड टेस्ट नहीं हो रहा। ये सुनने के बाद हम मुंह लटका कर निकल जाते हैं दिल्ली गवर्नमेंट की डिस्पेंसरी से। उसके बाद हमने टोरेक्स ले लिया था ताकि हमारी खांसी जल्द से जल्द खत्म हो पाए। इस खांसी वाली सिरप को मैं घर लेकर आ जाता हूँ और इसको खोलकर मैं पी लेता हूँ। अब देखते हैं ये खांसी कैसी रहती है। अगर आपको व्लॉग पसंद आया तो आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं।